I wish I could go to मुझे भी अपना दोस्त बना लो, मुझे भी स्कूल जाना है। तुम तो बंदर हो, तुम स्कूल नहीं जा सकते। सब कुछ देख लिया। टीचर ने बच्चों को बुलाया और कहा, इल्म सबके लिए होता है, जानवर स्कूल आने की इजाजत दे दी। बंदर बहुत खुश हो गया। अब वो सुबह स्कूल जाता और शाम को केले बेचता।